أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. آمين ثم آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم پڑھ رہے ہیں علامات قیامت. جو علامات صغریٰ ہے وہ ہم نے پہلے پڑھی ہیں، اور علامات صغریٰ میں بیشتر آپ دیکھیں پوری ہو چکی ہے. بددیانتی کا حال دیکھ لیں، تقارب الزمان یعنی وقت کا چھوٹا ہو جانا، آپ دیکھیں کس شدت سے ہو گیا ہے نا. یعنی لٹرلی مجھے ایسا لگ رہا تھا، اور شاید آپ کو بھی لگ رہا ہوگا، کہ ابھی رمضان گیا تھا اور ابھی رمضان آ گیا. اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دن مہینوں کے برابر ہو جائیں گے، سوری مہینے جو ہے وہ دنوں کے برابر ہو جائیں گے، اور سال جو ہے مہینوں کے برابر ہو جائیں گے، تو واقعی وہی کیفیت ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ ایک دو مہینے میں ہی سال گزر گئے. اور یہ فرق بڑی تیزی کے ساتھ بڑھا ہے. ایون جب ہم چھوٹے تھے تو ٹائم کا پتہ چلتا تھا، لیکن اب تو ٹائم بہت ہی قیمتی چیز ہو گیا ہے. اللہ ہم پہ رحم کرے. اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ نااہل اور کمینے لوگوں کو عہدے دیے جائیں گے، تو پاکستانیوں سے زیادہ اس کا ایکسپیرینس کسی کو بھی نہیں ہے. مسلم دنیا کو ہی ہے، پر ہمیں بہت زیادہ ہے. اور آپ دیکھیے کہ بے حیائی، فحش گوئی، فحاشی عام ہوئی، ناچ گانا عام ہو گیا. اور آج علماء کا ایک ایسا گروہ ہمارے مابین موجود ہے جو گانے کو حلال کہتا ہے. شراب کی حلت پر تو بھی بات نہیں ہوئی، لیکن شراب موسیقی کی تو ہو گئی نا، سود کی بھی ہوگی. تین چیزوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ قرب قیامت میں ایسے علماء ہوں گے جو شراب، سود، موسیقی، اور ایک حدیث میں زنا کو بھی ایڈ کیا، حلال قرار دیں گے. تو موسیقی اور سود کی حد تک تو بات ہو چکی ہے، اور بہت ایک مکمل گروہ ہے ایسے علماء کا، جن میں جیسے آپ کے جاوید احمد غامدی، آپ کے مراد یعنی کہ پاکستان میں سے جاوید احمد غامدی صاحب شامل ہے. سود کو تو وہ بھی حلال کہتے ہیں، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ بینک سے یا حکومت سے سود لینا جائز ہے، غریب سے لے تو وہ جائز ہے. جواز تو ہے نا. پھر اسی طرح، اور یہ ایک پورا گروہ ہے علماء کا جو یہ بینکنگ کو حلال کہتا ہے اور بینک کی جاب کو حلال کہتا ہے. وہ کہتے ہیں حکومت سے لے رہے ہو نا جائز ہے، عوام سے لے رہے ہو تو جائز نہیں. باقاعدہ فتوے موجود ہیں اس کے اوپر، 200-150 علماء کے دستخط ہیں. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود کی دستاویز لکھنے والا جس کے لیے لکھوائی جائے جو بطور گواہ اس پر دستخط کرے اور جو لکھوائے، سب پر لعنت. اب وہ سب وہ بائی پاس کرتے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ موسیقی کو لے کر تو بڑے بڑے لوگ اس کی حلت کے دعوے دار ہیں، اور یہ فتنہ بہت پرانا ہو چکا ہے. یعنی کہ سب سے پہلے صوفیوں نے یہ مسئلہ اٹھایا نا کہ جی قوالی پر ناچنا جائز ہے اور وغیرہ وغیرہ، وہاں سے فتنہ شروع ہوا. اور آج تو بڑے بڑے علماء اس میں جو ہے وہ انکلوڈڈ ہیں، اور وہ اس کو جو ہے وہ اس کی جواز تلاش کرتے پھرتے ہیں مختلف طرح سے. اور اولادوں کا بدتمیز ہو جانا، مال کا بڑھ جانا مگر برکت کو اٹھ جانا، یہ سب چیزیں وہ ہیں جنہیں روزمرہ زندگی میں آپ، میں، ہم سب ایکسپیرینس کر رہے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ ایک بڑی اہم نشانی جو علامات صغرا میں سے تھی کہ میری امت کا ایک گروہ، مسلمانوں کا ایک گروہ، بتوں کو پوجنے لگے گا. تو وہ بھی ہمارے دیکھنے میں ظاہر ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون، سوچا نہیں تھا. تو جو قرب قیامت کی نشانیاں ہیں ان میں سے بیشتر جو ہیں علامات صغرا وہ پوری ہو چکی. پھر علامات کبرا ہیں.
कुबरा का, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया था, पहला बड़ा संगे मील जो है वो मलहमतुल कुबरा यानी बड़ी जंग है। अभी देखिए हालात तो उस तरफ बढ़ रहे हैं, कब एक्चुअली ये पेश आती है। अलामाते कुबरा में पहली चीज बड़ी जंग है। जंग जो है पहले उसमें मुसलमान और ईसाई इतिहादी होंगे और उसमें कामयाबी भी पाएंगे, मगर फिर इस बात पर बहस छिड़ जाएगी आपस में, सिपाहियों से ही बहस शुरू होगी। एक कोई ईसाई सिपाही जो है वो सलीब का परचम लहराएगा और कहेगा सलीब को फतह हुई, तो एक मुसलमान सिपाही उसे मारेगा, यानी कि थप्पड़ मारेगा या उस पर धक्का देगा उसे, तो उसको कहेगा कि ये अल्लाह की फतह है। तो इस पर दोनों में झड़प होगी, जो बात फिर जाहिर है आगे बढ़ जाएगी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि उसके बाद फिर ईसाई और मुसलमान फौजी आमने सामने हो जाएगी, तो एक सिपाही के लड़ने पर तो नहीं ना हो सकता। डेफिनेटली बात जो है वो जाएगी दस्ते के इंचार्ज तक, वहां से आगे, वहां से आगे, वहां से आगे, बात बढ़ती जाएगी और बात फिर जो है वो सलीब और हिलाल की हो जाएगी, यानी कि ईसाई कामयाब हुए तो मुसलमान, वो बात फिर सुप्रीम कमांडर्स तक फैल जाएगी और यहां तक कि ईसाई और मुसलमान एक दूसरे के खिलाफ खैमा जन हो जाएंगे, जंग आजमा हो जाएंगे, जंग शुरू होगी, यहूदी ईसाइयों के इतिहादी बन जाएंगे और मुसलमान शिकस्त खाते चले जाएंगे। फिर इमाम महदी का जहूर है। इमाम महदी के बाद मुसलमानों का पल्ला भारी हो जाएगा और मुसलमान फतूहात हासिल करेंगे और वो अपने सारे छिने हुए इलाके भी हासिल कर लेंगे, उसके अलावा एक्स्ट्रा फतूहात भी होंगी, यानी कि इधर हिंदुस्तान फतह हो जाएगा, उधर कस्तनतुनिया यानी कि तुर्की फतह हो जाएगा, और भी बीच में कई फतूहात जाहिर है डेफिनेटली होंगी। मगर उस वक्त जब मुसलमान अपनी फतूहात को आखिरी शक्ल दे रहे होंगे तो दज्जाल आ जाएगा, और दज्जाल के आने से मुसलमान कमजोर पड़ जाएंगे, मुसलमान उसका सामना नहीं कर पाएंगे, और इमाम महदी शाम में होंगे, तो शाम में वो फिर दमिश्क के शहर में कलाबंद हो जाएंगे, दरवाजे बंद कर लेंगे, तो दज्जाल जो है वो मुहासरा कर लेगा, सीज करेगा दमिश्क को। तो फिर ईसा अलैहि सलाम जो है 40th डे होगा दज्जाल के दुनिया पर होने का, जब ईसा अलैहि सलाम जामे मस्जिद दमिश्क के मशरकी मीनार पर उतारे जाएंगे, वो उतर कर नीचे आएंगे, गेट्स खुलवाएंगे शहर के, जंग होगी और दज्जाल मारा जाएगा। उसके बाद ईसा अलैहि सलाम अनाउंस कर देंगे कि इस्लाम और मौत, बस तीसरी कोई चीज नहीं, तो जो लोग मुसलमान हो जाएंगे वो तो हो जाएंगे, जो नहीं होंगे वो मार दिए जाएंगे। फिर अभी इस मामले से ही फरागत होगी के याजूज और माजूज का जहूर हो जाएगा, खुरूज बल्कि हो जाएगा। तो याजूज और माजूज का जो खुरूज है उसका सामना कोई नहीं कर सकता, लिहाजा मुसलमान वो ही बचेंगे जो कलाबंद हो जाएंगे या पहाड़ों पर पनाह ले लेंगे। तो ईसा अलैहि सलाम भी अपने साथियों के साथ कोहे तूर पर चले जाएंगे, फिर ईसा अलैहि सलाम दुआ करेंगे, याजूज और माजूज मर जाएंगे, फिर अल्लाह उनकी लाशें भी डिस्पोज ऑफ करेगा और फिर ईसा अलैहि सलाम हुकूमत कायम करेंगे और माशाल्लाह वो अपनी जिंदगी पूरी करेंगे, शादी करेंगे, औलादें होंगी, और फिर एक ऐसी अजीम शान हुकूमत जो इस्लाम का हकीकी नमूना है, जैसी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से वफात पा गए, उस हुकूमत को री एस्टैब्लिश करेंगे ईसा अलैहि सलाम, फिर ईसा अलैहि सलाम वफात पा जाएंगे, हुकूमत चलेगी जब तक अल्लाह का हुक्म होगा, फिर शिर्क पैदा होगा, शिर्क बढ़ता जाएगा, शिर्क इतना गालिब हो जाएगा के मुसलमान बहुत कमजोर हो जाएंगे। फिर जब वो मुद्दत पूरी हो जाएगी तो एक खुशबूदार हवा चलेगी जिसके असर से सारे मुसलमान मर जाएंगे। इससे पहले दाबतुल अर्ज का जहूर है, जब अल्लाह चाहेंगे कब वक्त खत्म हो जाए तो दाबतुल अर्ज आएगा, एक जानवर होगा जो जमीन से निकलेगा और सारे इंसानों से बात करेगा। अब इसके बारे में पहले ही अर्ज कर चुकी कि ये कैफियत हम नहीं जानते कि आया वो एक नस्ल के बहुत सारे जानवर होंगे या एक ही जानवर होगा, अल्लाह हु आलम। तो वो सबसे बात करेगा और उसके पास एक अंगूठी होगी जिससे वो सबके माथों पर स्टैम्प करेगा, तो उससे मोमिनों के चेहरे खिल उठेंगे और काफिरों के तारीख पड़ जाएंगे। उसके बाद फिर एक हवा चलेगी, खुशबूदार हवा होगी जिसकी खुशबू को सभी महसूस करेंगे, उसके असर से मोमिन मर जाएंगे और कुफार जो है वो बच जाएंगे, जमीन पर कोई मोमिन नहीं रहेगा। उसके बाद फिर सूरज मगरिब से निकलेगा और फिर कयामत आ जाएगा, एंड ऑफ टाइम आ जाएगा। तो ये अल्लाह सुबहाना तआला का दिया हुआ वो प्लान है जिसकी निशानियां हम जानते हैं और हम उसके बिल्कुल आखिर वक्त पर बिल्कुल करीब पर बैठे हैं, हम बिल्कुल करीबी जमाने के लोग हैं, इसीलिए फितनों की शिद्दत तो होना ही है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था इस वक्त में फितनों का जहूर होगा।
इसके बीच में जो दरियाए फुरात से सोने का पहाड़ निकलने की निशानी है, और एक और निशानी है धुएं की निशानी। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत तक तब तक नहीं आएगी जब तक एक धुआं जमीन और आसमान के दरमियान नहीं छा जाएगा। तो वो निशानी कौन सी है धुएं की, और कब एक्चुअली जाहिर होगी, इसके बारे में कुछ भी कहना फिलहाल बहुत मुश्किल है। और दरियाए फुरात वाली जो है, दरियाए फुरात से सोने का पहाड़ निकलने वाली, उसके बारे में भी यकीनी तौर पर नहीं कहा जा सकता कि वो इमाम महदी से पहले की है या कि बाद की। मैंने अपना जाती ख्याल आपसे जाहिर किया था कि ये बात की होगी। मेरा ख्याल है कि ईसा अलैहि सलाम जो हुकूमत कायम करके जाएंगे, उसके अंदर खराबी बाद में उनके जो पैदा होगी, वो मेरा जाती ख्याल ये है कि वो दरिया फुरात से जो सोने का पहाड़ निकलेगा, उसकी लालच में जो लोग पड़ेंगे, तो वहां से ये खराबी शुरू होगी शायद। बाकी इल्म अल्लाह के पास है, ये तो सिर्फ अंदाजा है। दज्जाल के बारे में बहुत सारी हदीसें हैं, मैं इसमें से सिर्फ चंद एक हदीस सुना सकूंगी आपको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हशाम बिन आमिर कहते हैं, आदम अलैहि सलाम से लेकर कयामत तक अल्लाह की मखलूक में दज्जाल से बड़ा और कोई फितना नहीं होगा। तो ये सबसे बड़ा फितना है जी। और इसके बारे में सहाबा ने कहा जिस्म के एतबार से, पता है क्यों? क्योंकि हुजैफा बिन यमान रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दज्जाल का जिक्र किया गया, आपने फरमाया, फितना दज्जाल के मुकाबले में मुझे खतरा तुम्हारे आपस के फितने और फसाद का है। पहले लोगों में से जो भी महफूज रहा इस फितने से, वो दरअसल महफूज है, और आज तक दुनिया में जो कोई छोटा या बड़ा फितना जाहिर हुआ, वो दज्जाल के फितने की वजह से है। बात समझ आई है? इनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि आज तक दज्जाल का फितना तो जाहिर नहीं हुआ, जो बच गए वो बच गए, शायद तुम ही लोगों पर ये आना है, लेकिन दज्जाल से बड़ा फितना जो है ना, वो तुम लोगों का बाहमी फसाद है, ठीक है ना। तो अभी ऊपरी हदीस जो हिशाम बिन आमर की है, उसमें वो कहते हैं कि आदम से लेकर आज तक दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं है। तो असल में दज्जाल का जब जहूर हो जाएगा, उससे बड़ा फितना कोई नहीं होगा, ठीक है। और अगर दज्जाल के आने से पहले के फितनों को देखा जाए, तो उनमें हमारा बाहमी फसाद, खाना जंगी, आप देखिए ना, बाहमी फसाद से खराबी हुई थी कि नहीं। और ये जो आज मौजू बहस बना हुआ, उम्मत दो फिरकों में बट गई हमेशा के लिए, शिया सुन्नी, बाहमी फसाद ही हुआ ना। फिर नजर शियों में कितने ग्रुप बने पड़े हैं, सुनियों में कितने ग्रुप बने पड़े हैं, अल्लाह हु आलम बात कहाँ तक पहुंचेगी। तो खाना जंगी ही थी, दज्जाल तो नहीं बैठा हुआ था उस वक्त आकर। और आप देखिए कि चीजों में खराबी आ गई थी। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के वक्त तक तो सब ठीक रहा, उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ना बड़े नरम मिजाज थे, उनके मिजाज में नरमी थी, बहुत नरमी थी। तो उन्होंने जिन लोगों को बनाया गवर्नर्स मुख्तलिफ इलाकों का, तो कुछ गवर्नर्स थे जो फसादी थे, फिर क्योंकि खराबी तो आई ना, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफा बने हैं तो कूफा में थे और उन्होंने नमाज पढ़ाई, तो इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु सीनियर सहाबा में से, वो कहने लगे कि नमाज पढ़ने के बाद कि आज अली ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की याद ताज़ा करवाई, यानी कि नमाजों की कैफियत में फर्क आ चुका था ना। तो अभी तो उमवियों का मसला भी शुरू नहीं हुआ था, अभी तो अमीर मुआविया वाली बात भी शुरू नहीं हुई थी, तो फिर किसने नमाजें खराब की थी? गवर्नर्स ने की थी ना, क्योंकि गवर्नर्स हाकिम थे ना, हर इलाके का गवर्नर ही वहां नमाज भी पढ़ाता था, और इस्लामी रियासत के गवर्नर ही की जिम्मेदारी होती थी कि वो दीनी मामलात को काबू में रखे। तो तवज्जो हटी हुई थी ना, और मकासिद पर थी। और वैसे भी उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ जितनी बड़ी साजिश खड़ी हुई, जिसके नतीजे में वो शहीद कर दिए गए, उसमें जब तक कुछ गवर्नर शामिल ना होते, कैसे हो सकता? लिहाजा उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को कंप्लेन्स भी मिली उनकी, क्योंकि हजरत उमर ने बड़ी मजबूत इंटेलिजेंस कायम की हुई, वो ऐसे थोड़ा था कि फाल नहीं थी, एक्टिव नहीं थी, इट वॉज एक्टिव, लेकिन उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का मिजाज नबी का, कहते कुछ नहीं थे, हाँ भी तुमने ऐसे किया, नहीं, वो मैंने ऐसे नहीं, मैंने तो वैसे किया, मेरी तो नीयत और ये इरादा ये था। और ऐसा हुआ, दो तीन गवर्नर्स थे, इंशाल्लाह कभी इस मौजू पर बात हुई तो फिर बताऊंगी,
कि जिनको मुस्तकिल हजरत उस्मान नजरअंदाज करते रहे, इनकी उनके खिलाफ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आती थी कि ये ऐसे ऐसे कर रहे हैं, और जब उनको पूछा जाता उस्मान, ये वो हज पर आते थे ना, तो हजरत उमर ने रूल बनाया था हर गवर्नर हज पर आता था, मकसद हजरत उमर का ये था उनको हज कराए, मकसद ये था जरा हाजिरी लगे, जरा सामना हो क्या करतूते कर रहे हैं। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला ने पूछते ये क्या किया, तो वो नहीं सर हमारा तो ये मकसद ही नहीं था, हमारा मकसद तो वो और वो था, हजरत उस्मान कहते अच्छा चलो जाओ। नरम दिली अच्छी चीज है, बहुत अच्छी चीज है, पर हाकिम के लिए नहीं, हाकिम को तवाजन रखना होता। तो बस ये फिर आजमाइश आनी, अल्लाह अकबर, तो वहीं से फितनों का आगाज हो गया था, बहुत बड़े फितने थे जी, बहुत बड़े फितने। आज तक बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स है ना जिनका हल नहीं मिलता। जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर का घेराव किया हुआ था, 200-250 लोग थे, और कितनी बड़ी रियासत थी, और इतनी बड़ी रियासत के एक्टिव लीडर को ऐसे शहीद कर देना, और उसमें उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अलाउ ही नहीं किया, बार बार सहाबा ने इजाजत मांगी कि हम इन्हें हटाएं, आप हमें अलाउ करें, मगर उन्होंने कहा नहीं मैं अलाउ नहीं करूंगी, मेरे जीते जी खाना जंगी नहीं होगी। एनी वेज उनका नेक नियति थी उनकी, शायद हटा देने से बेहतर होता, अल्लाह आलम। लेकिन हालात जो भी होते, इख्तिलाफ तो होना, तो ये तो एक तारीखी हकीकत है कि सबसे पहले उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु तक जो बंदा पहुंचा वो मोहम्मद बिन अबू बकर थे, अबू बकर के बेटे, और हजरत उस्मान की दाढ़ी पकड़ी और दाढ़ी से खींच कर खड़ा किया, तो हजरत उस्मान ने कहा भतीजे अगर तुम्हारे अब्बा ये मंजर देखते तो तुमसे हरगिज खुश ना होते। तो अब मोहम्मद पीछे हट गए, पीछे तो हट गए लेकिन फिर बाकियों को तो नहीं रोक सके, अंदर आने का रास्ता तो उन्होंने ही निकाला था, सारी उम्र इसी गिल्ट में रही। मेरा मकसद किसी पर उंगली उठाना नहीं है, गलतियां हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, और हर किसी के लिए तौबा का रास्ता खुला था, और जितना रिपेंट इस पर मोहम्मद ने किया है यकीनन अल्लाह माफ कर देंगे, मसला वो नहीं है, मसला सिर्फ ये कहना है इख्तिलाफात का आगाज तो हो गया। यंग बच्चे सारे इसमें काम में आ गए थे। आ गए थे, आ गए थे, और वो बच्चे अपनी जगह गलत नहीं थे, उन्होंने अपने आंखों से हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान देखा था जो उनके कत्ल का था, उस पर स्टैप थी हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु। अब बात यह है कि स्टैप ऐसे बंदे के हाथ में थी जो उसकी हिफाजत में मुखलिस नहीं था, तो कहीं ना कहीं गलती होती है ना, कहीं ना कहीं गलती होती है, उन लोगों पर एतबार करना जिन पर सीनियर्स ने नहीं किया था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु बहुत नरम और बहुत नरम इंसान, लेकिन मैंने कहा ना कि हाकिम को जैसे बाप नरम हो ना तो औलादें बिगड़ जाती हैं, तो बहैसियत हाकिम हाथ में डंडा पकड़ना पड़ता। बहरहाल अल्लाह पाक आसानी फरमा दे, हर किसी ने अपनी तरफ से बेहतरीन करने की कोशिश की, लेकिन मैं अर्ज सिर्फ ये करना चाहती हूँ कि आज तक इस्लाम को सबसे ज्यादा जो नुकसान पहुंचा मुसलमानों के हाथों, वो खाना जंगी का पहुंचा। किसी भी हद को उठाकर देख ले, महमूद जो थे उन्होंने बरेसगीर पर हमले किए, काफी फतूहात की, फिर उनके बाद क्या हो गया कि फतूहात, उसके बाद तो कोई फतूहात नहीं हुई, तो गजनवी खानदान तो खत्म नहीं हो गया, गजनवी खानदान तो चलता रहा, फतूहात क्यों रुक गई? नहीं, नहीं बाकी भी कोई बुजदिल नहीं थे, मसला ये बन गया ना कि अब आगे चार पांच बेटे थे, कौन हाकिम बनेगा? आपस में तो लड़ लें पहले, फिर आगे कोई काम होगा ना। हर अहद में यही रहा है, मुगल हुकूमत कायम हुई, अगर जैसे मुगल हुकूमत कोई खास किस्म की इस्लामी हुकूमत नहीं थी, मुसलमानों की हुकूमत थी, स्टिल बहरहाल इस्लाम से जुड़ी हुई तो है। तो आप देखिए बाबर ने इसकी बुनियाद रखी, हुमायूं को उसके भाइयों ने निकलवा दिया शेरशाह सूरी के साथ मिलकर, 11 साल हुमायूं दरबदर रहा, फिर वापस आया, एक मिसाल दे रही हूँ सिर्फ आपको। फिर उसने यानी कि शेरशाह सूरी के बाद दोबारा टेक ओवर किया, फिर वो साल भर के बाद वो मर गया बाई एक्सीडेंट, एक्सीडेंटली मर गया। फिर अकबर बड़ा हुआ, फिर अकबर ने हुकूमत की बुनियाद रखी, फिर
अकबर ने जो गलत सलत फैसले किए उन्हीं पर मुगल एम्पायर चलती चली गई। खैर वो एक अलहदा किस्सा है। मकसद यह है कि खाना जंगी, हर जगह पर खाना जंगी। खाना जंगी ने डबो दिया, हर इस्लामी हुकूमत को डबोया। कुछ हुकूमतें इस्लामी थी और कुछ मुसलमानों की हुकूमतें थी। मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया कि इस्लामी हुकूमत और मुसलमानों की हुकूमत, इन दोनों में फर्क है। तो बहरहाल खाना जंगी ने हमें बहुत नुकसान पहुंचाया जी, बहुत नुकसान पहुंचाया। हमारा सारा बचपन गुजर गया, आप लोगों को याद होगा, सबको सारा बचपन गुजर गया इराक और कुवैत, इराक और ईरान, इराक और शाम, कुवैत और ईरान, ये लड़ते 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 गजा के ममालिक जो है, गजा की पट्टी के, ये आपस में लड़ते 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 खत्म हुए। तो बस यही जिंदगी गुजर गई खाना जंगी में। अल्लाह रब्बे करीम खैर फरमाए। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए मिंबर पर, अल्लाह सुबहाना तआला की तारीफ बयान की और फिर फरमाया, मैं तुम्हें उससे डराता हूँ और कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने अपनी कौम को उससे ना डराया हो, यानी दज्जाल से। अलबत्ता मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में एक नई बात बताता हूँ जो कभी किसी नबी ने अपनी कौम को नहीं बताई, और वो ये है कि वो काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं है। और अबू उमामा बाहरी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, मैं तुम्हें जमीन के सबसे बड़े फितने दज्जाल से आगाह करता हूँ, और बेशक जो भी नबी मबूस हुआ उसने अपनी कौम को दज्जाल के फितने से डराया। जो भी नबी मबूस हुआ, इसीलिए मैंने आपसे अर्ज किया था ना कि ये आदम अलैहि सलाम की औलादों में से, अर्ली कौमों में से, ये पहली एक दो जनरेशन में से कोई है। दो वजूहात से, एक तो ये बहुत बड़ा है फिजिकली और दूसरा हर नबी ने डराया। तो ये जो कहा जाता है कि यहूदी है, अगर यहूदी होता तो फिर हर नबी ना डराता, क्योंकि यहूदी नस्ल तो शुरू हजरत याकूब अलैहि सलाम से हुई है, तो फिर हर नबी कैसे डरा सकता, समझ गए। अच्छा जी, ये मैं तमीम दारी की हदीस आपको सुना रही हूँ। फातिमा बिनते कैस कहती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनादी कराई, ऐलान करवाया कि लोगों नमाज के लिए जमा हो जाओ। अब नमाज के लिए तो ऐसे ही जमा होना था, मगर आपने अनाउंसमेंट कराई तो वो जाहिर इसमें खसूसियत थी, तो लिहाजा खवातीन भी ज्यादा तादाद में निकली। तो कहती मैं भी निकली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। जब नमाज पढ़ ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर बैठ गए। आप बहुत खुश थे कि हंस रहे थे, यानी आप स्माइल दिया करते थे, इतने इतना मुस्कुरा रहे थे कि आपके दांत दिखाई दे रहे थे। और आपने कहा कि हर आदमी अपनी अपनी जगह बैठा रहे, और कहा, तुम जानते हो मैंने तुम लोगों को क्यों इकट्ठा किया। लोगों ने कहा, अल्लाह और अल्लाह का रसूल खूब जानता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, आज मैंने तुम्हें इसलिए इकट्ठा नहीं किया कि तुम्हें आखिरत की रग़बत दिलाऊं या जहन्नुम से डराऊं, बल्कि मैंने इसलिए जमा किया कि तमीमदारी जो एक नसरानी थे आए और मुसलमान हुए, और उन्होंने मुझसे एक बात बयान की जो उस बात के मवाफिक है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताता था, तो मैंने चाहा कि मैं तुम्हें बताऊं। अब उन्होंने किस्सा सुनाया, तमीमदारी ने बताया कि वो लखम और जज्जाम, ये कबीले हैं लखम और जज्जाम, के 30 आदमियों के साथ बहरी जहाज में सवार था, और महीना भर बहरी मौजें उनकी कश्ती से खेलती रही। इनके तूफान की जद में आ गए ना, और ऐसा रास्ता भटके कहीं के कहीं निकल गए जिसमें महीना निकल गया। हत्ता कि उनकी कश्ती मगरिब की तरफ, यानी के अरब से, हिजाज से मगरिब की तरफ, हिजाज से मगरिब पे क्या पड़ता है, मशरिक, हम मगरिब की तरफ एक जजीरे पर जा लगी। वहां पर एक छोटी कश्ती पर सवार हुए, आपको पता है ना बड़े जहाजों पर कश्तियां होती हैं, लाइफ बोट जिनको कहते हैं, सवार होकर जजीरे पर उतरे। जजीरे पर उन्हें घने बालों वाला ऐसा जानवर मिला जिसका मुंह किधर है और दुम किधर शनाख्त नहीं होती, यानी कि उसके इतने बाल थे जिस्म पर कि पता नहीं चलता था कि मुंह किस तरफ है और दुम किस तरफ। तो जाहिर है ये हैरान हुए देखकर, तो इन्होंने पूछा, तू कौन है। जानवर ने कहा, मैं जासूस हूँ। उन्होंने कहा, किसका जासूस। तो उस जानवर ने कहा, उस शख्स का जिसने तुम्हें बुलाया है, चलो उसकी तरफ, जो एक दैर में एक वीरान जगह पर है और तुम्हारी खबर जानने का मुश्ताक है। मुश्ताक समझते हैं ना कि उसको बड़ी क्यूरियोसिटी है तुम्हारे बारे में। तमीम कहते हैं कि हम तेज तेज चलते हुए उस इलाके में, दैर में, दैर कहते हैं ऐसे इलाके को जहां वीराने में कोई खंडर सा हो, तो जजीरा था और उस पर बहुत घने दरख्त वगैरह थे, तो वहां पर कोई टूटा खंडर, कोई इमारत थी जिसमें ही दाखिल था। अच्छा जी,
वहां कहते हमने इतना बड़ा इंसान देखा कि ऐसा आदमी हमने कभी ना देखा था, मगर वो जकड़ा हुआ था। उसके दोनों हाथ गर्दन के पीछे थे और पांव टखनों के साथ मजबूत लोहे के साथ बंधे हुए थे। ठीक है, पैरों में लोहे के कड़े थे और हाथ गर्दन के पीछे थे। तो उन्होंने ये नहीं एक्चुअली देखा कि हाथ किस चीज से बांधे गए हैं, डेफिनेटली उसमें भी लोहे की बेड़ियां होंगी। कहते हैं हमने पूछा कम्बख्त कौन है, डर गए उसको देखकर, तो कहा कि कम्बख्त कौन है। उसने कहा मेरी खबर का तो तुम्हें पता चल ही जाएगा, पहले तुम बताओ तुम लोग कौन हो। तो तमीम कहते हैं कि हमने कहा हम अहले अरब हैं और एक समुद्री जहाज में हम सफर कर रहे थे कि सफर में तूफान आ गया, जिसकी वजह से महीना भर हमारा जहाज मौजों का शिकार रहा। फिर हम इस जजीरे के करीब पहुंचे थे, एक छोटी कश्ती में बैठकर इस जजीरे में दाखिल हुए तो हमें ये जानवर मिला जिसके बालों की कसरत की वजह से इसका मुंह तक दिखाई नहीं देता। हमने इससे पूछा तो कौन है, तो उसने कहा कि मैं एक जासूस हूँ उस आदमी का जो तुमसे मिलना चाहता है, ये हमें तुम्हारे पास ले आया, और हम तो समझते हैं कि तुम शैतान हो। दज्जाल से कहा ना, दज्जाल ने कहा मुझे बीसान के नखलिस्तान की खबर, तो बीसान शाम का एक इलाका है। हमने कहा उसकी क्या खबर जानना चाहते हो, तो कहने लगा क्या वहां पर अभी फल उगता है। हमने कहा हाँ। उसने कहा अन करीब वो फल नहीं लाएगा, यानी कि वो इलाका बंजर हो जाएगा। फिर कहने लगा मुझे बहराए तबरिया की खबर दो, क्या अब भी उसमें पानी रवा दवा है। हमने कहा हाँ पानी रवा दवा है। कहने लगा करीब है वो खुश्क हो जाएगा, कब खुश्क होगा, बहराए तबरिया याजूज और माजूज जब उसका पानी पी जाएंगे। उस बदबख्त को देखे पता है ना। फिर उसने कहा, उस बंदे ने कहा मुझे जहर के चश्मे का बताओ, जहर भी शाम का एक मकाम है, जहर के चश्मे का बताओ क्या उसमें पानी मौजूद है, क्या लोग उसके पानी से अभी भी खेती बाड़ी करते हैं। हमने कहा हाँ उसमें पानी मौजूद है और लोग उससे खेती बाड़ी भी कर रहे हैं। कहने लगा अन करीब ये सिलसिला रुक जाएगा। फिर कहने लगा मुझे अरब के नबी की खबर दो, ठीक है। हमने कहा कि एक आदमी है जिसने ऐलान नबूवत किया है, वो मक्का से हिजरत करके मदीना जा पहुंचा है। उसने कहा क्या उसने अहले अरब से जंग की। हमने कहा हाँ। उसने कहा उसका नतीजा क्या रहा। हमने कहा कि वो नबी अपने गिर्दोपेश पर गालिब आ चुका है। उसने कहा क्या वाकई ऐसा हो चुका। तमीमदारी का वाकया फतेह मक्का के बाद का है ना। हमने कहा वो अपने इर्द गिर्द पर गालिब आ चुका है। उसने कहा क्या वाकई ऐसा हो चुका है। हमने कहा हाँ। उसने कहा लोगों के लिए उसकी इताअत करना ही बेहतर है। ये दजाल का कोट है जी। हाँ जी आपके सियासतदानों से तो वो एक हद तक बेहतर है, सच कहता तो है ना कभी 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 सही। लोगों के लिए उसकी इताअत ही बेहतर है। और सुनो मेरे बारे में खबरदार हो जाओ, मैं मसीहे दज्जाल हूँ, अनकरीब मुझे खरूज की इजाजत दे दी जाएगी। जब उसे ही पता चल गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह भी कर लिया है, तो अब जाहिर है फतेह मक्का के बाद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात ही थी ना। तो कहने लगा अनकरीब मुझे खरूज की इजाजत दे दी जाएगी, मैं 40 दिनों में पूरी जमीन को फतह कर लूंगा, अलबत्ता हरमैन के दोनों इलाके मक्का और मदीना मुझ पर हराम है। अगर मैं रुख करूंगा तो वहां तलवार लहराते फरिश्ते होंगे जो मुझे रोक देंगे, और ये वहां के पहरेदार होंगे। ये वो खुद स्टेट कर रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छड़ी को 3 मरतबा मिंबर पर मारा। छड़ी कोई लंबी चौड़ी आपके हाथ में नहीं होती थी, वैसे स्टिक थी आपके हाथ में। फरमाया उसने असल में लफ्ज इस्तेमाल किया था ना कि मक्का और तैयबा मुझ पर हराम कर दिया गया, तो आपने कहा यही तैयबा है, यही तैयबा, कि मदीना ही मदीना तैयबा आप कहते भी हैं कि यही तैयबा है। तैयबा भी कहते हैं तीबा भी कहते हैं, दोनों ही नाम। तो बाद हदीसों में तैयबा और बाद में तीबा बयान हुआ। तीब खुशबू से है ना, तो ये जरखेज इलाका था और खजूरें जब पकती तो उनकी खुशबू फैलती, तो इसको तीबा भी कहते हैं और तैयबा भी कहते हैं, दोनों ही नाम है इसके। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे क्या मैंने तुम्हें दज्जाल के बारे में इसी तरह नहीं बताया था। लोगों ने कहा बेशक आपने हमें बताया था। तो फिर आपने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुझे तमीम की बात बहुत अच्छी लगी, इसलिए कि ये मेरी उस खबर के बिल्कुल मुशाबे है जो मैं तुम्हें दज्जाल और मक्का और मदीना के बारे में दिया करता था। खबरदार दज्जाल दरियाए शाम में या दरियाए यमन में है, वो मशरिक में है, वो मशरिक में है, वो मशरिक में, ठीक है। तो तमीमदारी फिर आकर मुसलमान हो गए थे, उनके साथी भी मुसलमान हो गए थे। ये है तमीमदारी की हदीस। इंसानों में से तमीमदारी है जिन्होंने आंखों से दज्जाल को देखा है। एक ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अपने एक खुतबे में, हज के दौरान आपने खुतबा दिया ना, एक खुतबा तो आपने अराफा का दे दिया ना, तो जो मीना के 3 दिन थे उनमें क्या कर रहे थे, खुतबा तो दे रहे थे।
दुआ के कई छोटे छोटे खुतबात है। मीना के 3 दिनों में उलमा का यही काम हुआ कि वो लोग इकट्ठे हुए उनको वाजो नसीहत करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई छोटे छोटे खुतबात है। ऐसे ही एक खुतबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आज जिंदा है 100 साल बाद जिंदा नहीं होगा। ठीक है, तो इस पर फिर एक बहस ही उठती है कि क्या दज्जाल जिंदा है। दज्जाल एक्सेप्शन है भाई, वैसे तो फिर उसको इतना साल जीना भी नहीं चाहिए था। साल मतलब कि करोड़ों साल ही बन जाते हैं, क्योंकि वो उस कद्दोकामत पर है जिस कद्दोकामत पर आदम उतरे। तो इतना ऊंचा लंबा चौड़ा उसको तो फिर जीना ही नहीं चाहिए था, और फिर उसकी एज भी बढ़नी चाहिए थी। ये तो सब फिजिकल लॉज है ना, उसकी एज भी तो नहीं बढ़ी, वो उसी एज में रुका हुआ। तो होना तो बहुत कुछ चाहिए था, वो एक्सेप्शन है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात में मैं नहीं समझती वो आता है। लिहाजा उलमा में बहर आले के इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ सिर्फ ये है कि जो कहते हैं कि इस हदीस की बिना पर सब मर गए, वो कहते हैं दज्जाल मर गया है, अल्लाह दोबारा भेजेंगे। लेकिन इस बात की मुझे लगता है कोई सेंस नहीं है, इन माई ओपिनियन। आप चाहे राय है कोई भी, आप दोनों में से अख्तियार कर सकते हैं। दूसरा ग्रोह कहता है कि नहीं, दज्जाल जिंदा है, दज्जाल जिंदा है, उसी जजीरे पर उसी हाल में है। क्यों? क्योंकि वो एक्सेप्शन है भाई, वो एक्सेप्शन है। देखें एक रूल है, जब कोई कौम तबाह होती है जड़ से खत्म हो जाती है। तो यहूद क्यों हमारे सर पे सवार है, तांडव कर रहे हैं हमारे सरों पर? क्योंकि ये हमारी आजमाइश के लिए बचाए गए हैं, वरना दुनिया में आज तक ऐसा नहीं हुआ आदम अलैहिस्सलाम से आज तक कि कोई कौम तबाह हुई और उसका एक बंदा बचा हो। अल्लाह खुद कहते हैं हमने जड़ काट दी, दाबिरल कौमिल काफिरी, जड़ काट दी हमने काफिरों की कौम की। तो यहूद का ये इतना दुम जो है वो पीछे बच गई, किस लिए? अल्लाह ने बचानी थी, वरना ये ना बचते। बिल्कुल उसी तरीके से हमारी दूसरी बड़ी आजमाइश है दज्जाल। तो ये जिंदा है, उसी जजीरे पर है, उसी हालत में। वैसे भी अगर ये मान लिया जाए कि दज्जाल अब मर गया और दोबारा आएगा, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तो सारा इल्म ही गलत हो जाता है ना। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यही हमें बताया कि वो एक 40 साल का मर्द है, बहुत ऊंचा लंबा चौड़ा है, बड़ा कदीम है, बहुत अरसे से है, यानी कि इब्तदाई जमाने से है, और उसको सारी बातों का इल्म है, और वो जकड़ा हुआ है, और वो छोड़ा जाएगा, उसकी एज भी स्टक हुई है, तो वो फिर सारा कुछ तो गलत हो जाएगा। तो नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो एक्सेप्शन। हमारी आजमाइश है मिसेज यूब, और तो कुछ नहीं है। वो एक इंसान था, आम इंसान था, बहुत गैर मामूली जहीन था, और जादू गालिबन उसने सबसे पहले सीखा, गालिबन। एग्जैक्ट तो हमें नहीं पता, लेकिन उससे पहले हमें कोई और जादूगर का तस्करा नहीं मिलता। उसने जादू सीखा और अल्लाह ने भी उसको ढील दी, और इतना सीखा कि वो जादू के जरिए बड़े लेवल पर लोगों को अपने काबू में लाने पर कामयाब हुआ। तो फिर अल्लाह पाक ने उसे जो है कैद कर दिया। शादी नहीं हुई उसकी, उसकी कोई औलाद भी नहीं होगी, उसकी नस्ल आगे भी नहीं चलेगी। तो वो बस अपने वो जादू के करिश्मे दिखाकर लोगों से अपनी ताकत मनवाना चाहता है, इसका मौका उसको मिलेगा। बाकी ज्यादा तफसील नहीं है हमारे पास। देखिए देखिए, जादू बजाते खुद नाफरमानी है, और उसका जादू इस हद तक बढ़ चुका था कि वो किसी को भी दोबारा भी तो आएगा तो खुद को रब मनवाएगा ना। तो जब वो आजाद था तो क्या वो तब ऐसी बकवास याद नहीं करता होगा? तो उस वक्त के जो भी नबी होंगे उन्होंने फिर अल्लाह से मदद मांगी होगी ना कि अल्लाह जी ये तो लोगों को बहका रहा है, मैं इसका क्या करूं? क्योंकि उसको तो कोई काबू नहीं कर सकता, उसको तो सिवाय ईसा के कोई काबू नहीं कर सकता, इवन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं। इसकी पता है वजह क्या है? एक यहूदी था, उसका नाम यहूदी लड़का था, उसका नाम था इब्न सयाद, और उसको कुछ ऐसा टैग था वो लोगों के जहन पढ़ लेता था। तो सहाबा ने कहा कि हमें लगता है कि इब्न सयाद दज्जाल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, लेकिन सहाबा ने इसरार किया, तो आपने कहा चलो चलते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे मिले, और यानी कि उससे कुछ बात वगैरह भी की। तो वो कहने, आपने कहा कि मैंने सुना है कि तुम लोगों के दिलों का राज जान लेते। तो उसने कहा हाँ जान लेता हूँ। तो आपने कहा अच्छा मुझे बताओ मेरे दिल में क्या है। तो उसने काफी देर सोचता रहा, फिर कहने लगा धुआं। तो आपने कहा कि तुम अपनी औकात से आगे नहीं बढ़ पाया, मैं सूरह दुखान पढ़ रहा था। तो फिर आपने कहा कि नहीं, ये दज्जाल नहीं है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना वो कर सकता था ना दज्जाल, यानी कि एटलीस्ट सामने खड़ा हो सकता था। हजरत ईसा के सामने तो खड़ा ही नहीं होगा। तो हर काम के लिए कोई मुंतखब किया गया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनसे कहा कि नहीं, दज्जाल नहीं है ये, और दज्जाल मेरे होते आएगा भी नहीं। फिर सहाबा, इनके सहाबा इब्ने सियाद को लेकर
पता नहीं क्यों ये बात जैसे ह्यूमर बन गई ना, जी ये बात बार बार हो रही थी। तो एक दिन फिर आपने डांट ही दिया, आपने कहा कि तुम लोगों को क्यों उसकी पड़ी रहती है, वो भी मेरे होता है होते हुए बिना दज्जाल नहीं आएगा। बिना हारे की बात बताता होगा ना, तुम ये कर सोच रहे हो, तुम ये सोच रहे हो, और तुम वैसे भी कुछ ये चीजों की क्या हाइप क्रिएट हो जाती है हाइप ना, वो हाइप क्रिएट हो गई, हाइप क्रिएट हो गई। वह इतना शायद वो बता भी नहीं सकता था नहीं क्योंकि क्या इल्मे गायब तो किसी के पास है नहीं। पता नहीं वो जिसको कहते हैं ना हिप्नोटाइज करता था या मिसमराइज करता था, कुछ ऐसा ही था। पता नहीं लेकिन वो। बात यह है कि वो जैसे शोहरत बहुत हो गई, शोहरत बहुत ज्यादा हो गई, जैसे आपके यहाँ बास पामिस्टों की शोहरत हो जाती है, तो वो बस शैतान इस तरह की वसवसों में इंसानों को डाल देता है। यहाँ तक एक एक दफा सहाबा ग्रोह बनाकर उसके पास गए, कहने लगे इतने से याद बता क्या तू दज्जाल है। उसने कहा क्यों मेरे पीछे पड़े हुए हो, तुम्हें पता नहीं है कि दज्जाल तो बेऔलाद होगा, मेरे तो बच्चे हैं, बीवी है, क्यों मेरे जान खाते रहते। खैर फाइनली फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डांटा तो फिर ये मामला खत्म हुआ। तो कहने का मकसद ये है कि दज्जाल का खात्मा जो है वो ईसा ही कर सकते हैं, ईसा इज बिल्ट फॉर दिस पर्पस। तो उस वक्त जब दज्जाल था, कोई नबी तो होंगे ना उस वक्त, और मेरा जाती ख्याल, ये मेरा जाती ख्याल है क्योंकि हमारे पास इसका इल्म नहीं है ना, इस बारे में रोशनी नहीं डाली गई, तो मेरा जाती ख्याल ये है जिस तरह इसका कद्दोकामत बताया गया है, ये बहुत शुरू की जनरेशन में से था। तो अभी जो है इंसानों के बहुत बड़े ग्रो नहीं बने थे और इंसान अभी हक पर ही कायम थे, तो उस वक्त पीढ़ी दर पीढ़ी नबी चल रहे थे ना, एक नबी तो होता था। तो उस वक्त के जो भी नबी थे उन्होंने फिर अल्लाह से मदद मांगी होगी कि अल्लाह जी ये क्या मुसीबत है, ये तो हैंडल नहीं हो रहा, तो फिर उसको अल्लाह ने कैद कर दिया और उसे आजमाइश बनाया हमारी। सबसे बड़ा मकाम भी तो उम्मत मुस्लिमा को मिलना है, कयामत के दिन सबसे पहले हमारा हिसाब होगा, जन्नत का दरवाजा सबसे पहले उम्मत मुहम्मदिया के लिए खुलेगा, तो फिर आजमाइश भी तो उस हिसाब से देनी पड़ेगी। तो लिहाजा दज्जाल का फितना हमारे लिए रोक कर रखा गया, ये हमारी आजमाइश का जरिया है। तो ईसा फिर उसी का तोड़ है, इसलिए पैदा किए गए। अच्छा जी, तो ये तमीमदारी की हदीस है, बड़ी मशहूर है। अनस कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल काना होगा और उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जिसे हर मुसलमान पढ़ लेगा अगरचे वो पढ़ना लिखना ना जानता हो। और एक दूसरी हदीस में लिखा कहा गया कि काफ पा रा लिखा होगा, ठीक है तो काफिर लिखा होगा जी, सब पढ़ेंगे फिर भी उस पर ईमान लाएंगे, क्यों लाएंगे ना, ईमान बहुत बड़ी तादाद लाएगी ईमान, क्यों लाएगी, हर मुसलमान पढ़ लेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हर मुसलमान पढ़ लेगा अगरचे वो पढ़ा लिखा ना हो। जी नहीं, अल्लाह ने कब कहा हुक्म दिया ईमान लाओ, अल्लाह ने कहा इनकार करो उसका, अल्लाह ने नहीं हुक्म दिया उस पर ईमान लाओ। वो अपने शोभ दे दिखाएगा, मुझे तो नहीं, हम कह सकते हम शोभों को ही मान हाँ तो शोभदों पर क्यों ईमान लाएंगे, लेंगे। शोभदों का तोड़ ही है ना, एक तो वो काना उसका हुलिया बता दिया, दूसरा उसके माथे पर लिख दिया काफर, तो फिर क्यों लाएंगे ईमान, तावीले जादू घड़ेंगे, जैसे आज अपने बाबों के लिए आप तावीले घड़ते हैं ना, घड़ते हैं ना, तावील बनाई हुई है ना, जब आप कुरान की आयत सुनाते हैं, ये देखो अल्लाह पाक कहते हैं जिनसे तुम मदद मांगते हो वो एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते, मक्खी पैदा करना दूर की बात है, मक्खी उनका खाना छीन ले जाए उसको वापस नहीं ले सकते, कहते हैं ये काफिरों के बुतों के बारे में है, हमारे वलियों के बारे में नहीं है, तावील है ना आयत की, कुरान में आया कि ये आयत सिर्फ कुफारे मक्का के बुतों के बारे में है, ये मुसलमान वलियों के बारे में नहीं है, जब उनकी कब्रें बनाई जाएंगी, आया कुरान में, हदीस में आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार लानत कुफार पर भेजी है, नहीं भेजी, कहाँ भेजी, यहूदी और ईसाइयों पर लानत भेजी है बार बार, कुफार पर कभी लानत नहीं भेजी। आपने कहा लानत है यहूदी और ईसाइयों पर कि उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बनाया, बार बार लानत की आखिर तक की, और हमें कहा भी तुम ना करना, तुम ना करना, और ये दुआ भी मांगी कई बार रिपीटेडली, अल्लाह मेरी कब्र को बुत ना बनने देना।
तो बुतों से तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उस तरह डराया ही नहीं, आपने हमें कबर परस्ती से आगाह किया। मगर आज उम्मत का बड़े सगीर वाला जो हिस्सा है सारा, और ये सारा गैर अरब हिस्सा आप देख लें, आप इराक ईरान से शुरू हो और यहां तक आ जाए, नाम बदलेंगे, शख्सियतें बदलेंगी, कबर परस्ती सब में सेम, और सब बीच में तावील कहलाते हैं। जब आप कुरान का 1/3 कुरान उनके सामने रख सकते हैं, 1/3 कुरान तौहीद पर है ना, आप उनके सामने रख सकते हैं, ये देखो ये आयतें, तो जवाब क्या देते हैं, ये आयतें काफिरों के बुतों पर हैं, हमारे वलियों पर नहीं है। भाई क्यों, तुम्हारे वलियों को छूट किसने दी है, तावील है ना, वही तावील यहां पर है। अभी कल परसों में देख रही थी, परसों, कि वो फरमाते हैं कि जी महमूद गजनवी जो है, अबुल हसन खरकानी बुजुर्ग थे बहुत बड़े, और महमूद गजनवी को उन्होंने अपना कुर्ता दिया और कहा कि जब तुम फतह हासिल ना कर सको, कोई दिक्कत आए तो इसकी बरकत से दुआ मांगना। तो बार बार हमले भी करके फतह नहीं हो रही थी महमूद गजनवी को, तो फिर उसने वो जुब्बा सामने रखकर दुआ मांगी तो फतह हो गई। तो रात को बाबा जी ख्वाब में और डांटा उन्होंने कि इतनी कम कीमत लगाई मेरे कुर्ते की, एक सोमनाथ की फतह मांगी, हिंदुस्तान की फतह मांगता तो एक काफिर ना रहता हिंदुस्तान की सरजमीन में। अच्छा, अब मसला ये है कि सबसे बड़े नेक बंदे थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उन्होंने भी अपना कुर्ता दिया था अब्दुल्ला बिन उबई को, और अल्लाह से डांट ही पड़ी है ना, उस कुर्ते की बदौलत बख्शिश नहीं हो सकी, ते ऐस कुर्ते के पीछे पूरा हिंदुस्तान ही मुसलमान हो जाना। और वैसे फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, कहानी सुनानी है तो थोड़ी तारीख ही पढ़ ले, उस बंदे की पढ़ लेना जिसके मुतल्लिक कहानी सुनाने जा रहे हैं। महमूद गजनवी और अबुल हसन खरकानी जो है, ये एक ही एज के लोग थे, यानी कि एक जमाने के लोग थे। तो ये जो है कि महमूद गजनवी ने 17 हमले किए सोमनाथ पर, आप अपनी किताबों में भी पढ़ते हैं, जो आपकी सिलेबस की किताबें हैं, मगर मैं आपसे अर्ज करूं, महमूद गजनवी ने बड़े सगीर पर 17 हमले किए, सोमनाथ पर नहीं किए। 17 में से 16 हमलों में उसने कामयाबी हासिल की, एक हमला वो हारा था जो उसने लोहकोट के किले पर किया था, क्योंकि वो कश्मीर की तरफ है और उसे कश्मीर के मौसम का अंदाजा नहीं। 16 हमले वो अल्लाह का बंदा जीता था, उसका आखिरी हमला सोमनाथ पर था, उसे सोमनाथ का ख्वाबो ख्याल में भी पता नहीं था, क्योंकि सोमनाथ जो है वो थर में आगे करके इलाका था और महमूद गजनवी को उसका पता भी नहीं था। महमूद गजनवी तो पंजाब के अंदर घूम रहे थे, वो तो उनको इत्तला मिली, यानी कि उनके कुछ मुहाफिज वगैरह अगवा किए गए और उनके पता लगाने में कि हमारे फौजी कहाँ गायब हुए, तो वहां से साबका पड़ा, और फिर उसको बताया, यानी कि उनको पता चला कि ये इनका बहुत बड़ा गढ़ है और अगर शिर्क मिटाना चाहते हैं तो इसका खात्मा करें। तो फिर महमूद गजनवी ने वो आखिरी मुहिम लड़ी थी, एंड ही वाज सिक इन दैट टाइम, उन्हें सिल की बीमारी हो गई थी, यानी कि फेफड़ों में इंफेक्शन मुसलसल सफर में रहने की वजह से। तो तिब्बा ने उनको कहा कि आप ना सफर करें, आप ना ये मुहिम करें, ये बहुत दूर की है, यू कांट अफोर्ड इट। तो महमूद गजनवी ने कहा कि नहीं, मुझे अपना काम पूरा करना है, जब तक मैं जिंदा हूं आई वॉन्ट स्टॉप दिस वर्क। तो बहरहाल उसने फिर सोमनाथ पर एक ही हमला किया, और जब तक हमला जब प्लान किया था उससे पहले महमूद गजनवी को सोमनाथ के बारे में कुछ भी पता नहीं था। तो ये गलत फहमी है कि एक सोमनाथ के बुत की खातिर महमूद हमले कर रहे थे, महमूद बड़े सगीर को फतह करने के लिए हमले कर रहे थे, और बुनियाद तो बहरहाल उन्होंने ही रखी। तो पंजाब का हिस्सा लाहौर, भैरा, नगरकोट, ये जो आप जाते हैं ना, ये सारा आपका ये बना है मोटरवे, ये सारा वो एरिया है कनौज, ये सारा जो इसमें जंगें हुई, और ये आज जहां हम आबाद है यही उस वक्त में जो है ना मैदान जंग रहे होंगे, तो यहाँ पर फतूहात हुई। तो लिहाजा ये सारी मिथ है जी कि महमूद गजनवी को शिकस्तें हो रही थी, कोई शिकस्तें नहीं हो रही थी। 16 में से सिर्फ एक हमला, 17 में से सिर्फ एक हमला है नगर लोहकोट कले का, नगर कोट करे लोहकोट कले का,
जो महमूद हार गए थे, वो भी ओवर कॉन्फिडेंट हो गए महमूद, गुस्सा आया और हमला कर दिया बगैर इलाके को जाने। और लोह कोट जो है वो कश्मीर में पड़ता है, तो वहां बर्फबारी हो गई और ये उसके लिए प्रिपेयर्ड नहीं थे। और दूसरी बात, फिर जब बर्फबारी हो गई तो रास्ते भी मसदूद हो गए, तो इनकी फौज का बड़ा हिस्सा तबाह हुआ और इनको नुकसान हुआ, और उसका वो खुद को जिम्मेदार मानते थे, जो वो थे भी, कि गुस्सा आया ना, लोह कोट वालों ने कुछ मुआहिदा की खिलाफवर्जी की, तो गुस्से में अटैक कर दिया, ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, उस वक्त तक काफी फतूहात हो चुकी थी, तो उनको लगा कि आई विल वॉन, आई विल विन, तो उससे फिर उनको सबक भी मिला। बहरहाल इस तरह के हिकअप्स तो आते ही हैं। तो महमूद गजनवी की कहानी वैसी नहीं है जैसी पेश की जाती है, इट्स अ क्वाइट डिफरेंट स्टोरी। ओके, तो मैं अर्ज ये कर रही हूं कि ये इन बातों के लिए, कहानियों के लिए निकाल देते हैं ना मौके। और अभी देखें कि एक ये जो बाबा जानी सरकार है अल्लाह वाले, तो उनके माथे पे अल्लाह लिखा हुआ है, दाईं गाल पे मोहम्मद लिखा हुआ है, बाईं गाल पे अली लिखा हुआ है, और वो क्लेम करते हैं पैदाइशी लिखा हुआ है। अब आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि पैदाइशी लिखा हुआ है। अब आप देखें लोग बिलीव करते हैं ना, ईमान कितनी ही बेवकूफाना बातें हैं जो लोग बिलीव करते हैं। की कमजोरी, तब भी ईमान कमजोर होगा। ईमान कमजोर होगा, और दूसरी बात ये है, जो हम मानना चाहते हैं हम उसके लिए दलील निकाल के ले आते हैं। हाँ, घर लेते तो ये तावील क्या है? तावील है किसी गलत काम को रीजन करना, रीजनिंग लाना। आई एम डूइंग दिस बिकॉज आई एम हेल्पलेस। इसका मिसाल यूं है आम जिंदगी में, कि एक लड़का डाका डालते पकड़ा जाता है ना, तो वो कहता है मैं जॉबलेस था तो मैंने डाका डालना शुरू कर दिया। अच्छा, जॉबलेस से टोकरी ढो लेते, मजदूरी कर लेते, जवान आदमियों ने डाके डालना आता तुम्हें? रीजन बनाना, लॉजिक पेश करना गलत काम की है। तो लॉजिक्स तो फिर हिंदुओं के पास भी हैं, हिंदुओं के पास भी हैं, वो भी कहते हैं कि भगवान तो एक ही है, ये तो उसके अलग अलग रूप है, तो वो भी फिर ले आते हैं कहानी। कहानियों का क्या है, कहानियां फिर सबके पास होती हैं जी। तो जब दज्जाल आएगा ना, तब भी लोग अपनी अपनी तावीलें उठा कर ले आएंगे। अच्छा जी, तो लिहाजा जी ये वाजे होगा, और वजाहत की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी, कि वो लिखा हुआ हर बंदा पढ़ सकेगा, हाँ पढ़ा लिखा हो या ना हो। अच्छा जी, दज्जाल गने बालों वाला होगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल बाई आंख से काना होगा, घने बालों वाला होगा। उस दिन कौन कह रहा था, शायद रिफत कह रही थी कि कहीं पढ़ा है, कि कौन कह रहा था कि वो गंजा होगा, नहीं, कौन सर कह रहा सांप था? की तरह दोनों नहीं, सर सारे सांप की थे। तरह होने से क्या मुराद है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो इफ़ई जैसा दिखेगा। इफ़ई से मुराद ये नहीं है कि वो सांप जैसा स्केली होगा या कुछ भी होगा, मतलब ये है कि आप सांप को देखकर एक खौफ महसूस करते हैं, उसको देखकर भी खौफ और बेकरारी महसूस हो। घने बालों वाला होगा भाई, उसके बाल घने होंगे। और एक और हदीस इंशाल्लाह भी आएगी, मैं पढ़कर सुनाऊंगी भी आपको, के बाल बिखरे हुए होंगे। और एक और हदीस में आपने कहा तुहर के कांटों जैसे होंगे, यानी कि अकड़े हुए खराब बाल होंगे। भाई कब से तो बंदा नहाया तो नहीं ना, सिंपल सी बात है, तो उसी हिसाब से उसके बाल खराब होंगे ना। हजरत ईसा अलैहि सलाम के बाल सीधे हैं, हजरत मूसा के करली हैं, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, मैं नहीं बता रही। जब मेराज पर गए थे तो आपने कहा कि मूसा के बालों में घुंघरियाले बाल है मूसा के, ईसा के बाल स्ट्रेट है अलैहि सलाम, और ईसा अलैहि सलाम के बालों की लुक सेट वेट है, यानी कि गीले नजर आते, जैसे आपके बच्चे जेल लगा के सेट वेट लुक लाते, गीले नजर आते हैं ईसा के बाल, अगरचे गीले हो ना, तो सेट वेट लुक है, अल्लाह ने दी है, वो जेल नहीं लगाते। वैसे जेल लगाना कोई बुरी बात नहीं है, लगा सकते हैं, मैं वैसे कह रही हूँ जेल नहीं लगाते उनको, गीले लुक अल्लाह ने दी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दज्जाल काना होगा, उसकी बाई आंख मिटी होगी, यानी कि आंख नहीं होगी ना, बताया मैंने, आंख की जगह गोश्त का लोथड़ा होगा, जैसे मोटा नाखून सा हो, यानी कि आंख ऐसे उभरी हुई होगी ना, लोथड़ा होगा।
या यूं समझो कि सब्ज रंग का सितारा जिसमें चमक होगी। मैंने आपसे कहा ना कि वो गोश्त में ग्रीन कलर झलकता होगा, लिहाजा एक हदीस में उभरे हुए अंगूर से भी मुशाबे करार दिया गया है। ना तो बहुत उभरी होगी ना बहुत दबी होगी, और उसके बाल परागंदा होंगे, बिखरे बालों वाला होगा। जफालु शार, हशाम बिन आमर कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल अनकरीब तुमसे कहेगा मैं तुम्हारा रब हूं, हालांकि वो तुम्हारा रब नहीं है। जिसने उसकी इस बात को माना उसने शिर्क किया, और जिसने ये कहा तू झूठा है तू हमारा रब नहीं, हमारा रब अल्लाह है, हमने उसी पर भरोसा किया, उसी की तरफ रजू किया और हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं तुझसे, तो इस पर उसका कोई जोर ना चलेगा। क्योंकि ये दुआ है ना, एक्चुअली ये दुआ है, मन काला कज़बता लस्ता रब्बना वलाकिन अल्लाहु रब्बुना व अलैहि तवक्कलना व अलैहि अनबना व नऊज़ु बिल्लाहि मिंक काला फला सबीला लहू अलैहि। उस पर कोई जोर ना चलेगा उसका, आप किसी भी जुबान में कह दीजिए। इब्न अब्बास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल काना है, बहुत सफेद और चमकदार सा रंग होगा उसका, ठीक है, काला काला नहीं होना इससे। लिहाजा हर काली चीज को नेगेटिविटी की तरफ जोड़ देते हैं ना। दज्जाल चिट्टा होगा जी, हुण दसो, उसका सर अफई सांप की मानिंद होगा। अफई कहते हैं बड़े सांप को, जो जहरीले बड़े सांप होते हैं जैसे कोबरा वगैरह, तो शायद इससे ये मुराद हो कि उसका मुंह चौड़ा हो, क्योंकि कोबरा वगैरह का फन भी फैला हुआ होता है। मेबी वो लोगों में से अब्दुल अज़्ज़ा बिन कतन से सबसे ज्यादा मुशाबे होगा, ठीक है। अब्दुल अज़्ज़ा बिन कतन जो है ये एक साहब थे, तो बस आपने कहा कि उससे शक्ल मिलती जुलती होगी, तो अब कोई उनकी शक्ल स्केली थोड़ी थी, ठीक है। अब बाज लोग जो ये कहते हैं कि दज्जाल जो है वो उससे मुराद अमरीका की कुव्वत है, ये कुछ तो ये बेकार बात नहीं, क्योंकि देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल छोटे कद का आदमी है, इसके बाल घुंघरियाले होंगे। छोटे कद से मुराद ये नहीं कि हमसे उसका कद छोटा होगा, वैसे ही जिसामत में बहुत बड़ा है, और एक हदीस में आपने कहा ये बहुत मोटा भी है। फिर छोटा से कर आप सर्वस्तर किसके मुकाबले में का ये नहीं ना पता, क्योंकि ये तो तय है कि बहुत जसीम और बहुत लहीम शहीम और ऊंचा आदमी है, और तमीमदारी की हदीस में भी आपने पढ़ा है। कर अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक दिन ख्वाब सुनाया कि मैंने ख्वाब देखा कि मैं काबा का तवाफ कर रहा हूं, तो एक साहब जो गंदुम गूंथे थे और उनके सर के बाल सीधे थे और बालों से पानी सा टपक रहा था मुझे दिखाई दिए। मैंने पूछा ये कौन है, मेरे साथियों ने कहा ये तो ईसा बिन मरियम। फिर मैंने मुड़कर देखा तो एक मोटे से शख्स पर नजर पड़ी जिसका रंग सुर्ख सफेद था और उसके बाल घुंघरियाले थे और उसके बहुत घने घने बाल थे और एक आंख से काना था और उसकी आंख अंगूर की तरह उठी हुई थी। लोगों ने बताया ये दज्जाल है और उसकी सूरत अब्दुल अज़ा बिन कतन से बहुत मिलती जुलती थी। आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में ईसा भी दिखाए गए एक ही वक्त में और दज्जाल भी दिखाया गया। ईसा गंदुमी रंगत के आदमी है, उनके बाल सीधे हैं और सेटवेट से हैं, और दज्जाल के बालों में हल्के घूंघर भी हैं और उसके बाल बहुत घने हैं, और जैसा कि मैंने कहा एक और हदीस में आता है कि कांटों जैसे खड़े भी हैं, वो बहुत ऊंचा लंबा और मोटा है और उसके रंग में सुर्खी की बहुत बहुत झलक है और उसकी एक आंख जो खराब है वो अंगूर की तरह उभरी हुई है, तो वो जो है दज्जाल है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेराज की रात मैंने मूसा अलैहि सलाम को देखा, वो गंदमी रंगत वाले दराज कद और घुंघरियालों बालों वाले थे, यूं लगता था जैसे कबीला शनुक का कोई आदमी है। और मैंने ईसा को देखा जो दरमियाने कद के दरमियाने जिस्म के सुर्खो सफेद रंगत के सीधे बालों वाले आदमी थे।
और मैंने जहन्नुम के दारोगा को भी देखा और दज्जाल को भी देखा। अल्लाह ने मुझे ये सब अपनी कुदरत की निशानियां दिखाई। ठीक है, दज्जाल आपको दिखाया गया, फिर आप सब अपने ख्वाब में भी देखा, तो आपने उसका हुलिया जो है हमें बयान किया है। हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल के पास एक जन्नत और एक जहन्नुम होगी, उसकी जहन्नुम हकीकत में जन्नत और जन्नत हकीकत में जहन्नुम होगी। एक और हदीस में कहा गया कि उसके पास पानी और आग होगा, लोग जिसे पानी समझेंगे वो आग निकलेगी और जिसे आग समझेंगे वो ठंडा पानी होगा। तो जिसका दज्जाल से वास्ता पड़े वो आग को चुने, क्योंकि दर हकीकत वो ठंडा और मीठा पानी होगा। एक और हदीस के अल्फाज है कि दज्जाल के साथ नहर होगी और आग होगी, जिसे वो नहर में दाखिल करेगा दर हकीकत आग में झोंका जाएगा, और जिसे वो आग में डालेगा वो दर हकीकत नहर में जाएगा। तो इसकी असल कैफियत क्या होगी? असल कैफियत उस वक्त ही सामने आएगी, अभी समझना मुश्किल है। उस वक्त में बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो ख्याल और गुमान से परे हैं, जैसा कि एक दिन का एक साल के बराबर हो जाए। तो ये चीजें जब गुजरेंगी ना तभी समझ आएगी, अभी इनको समझना इम्पॉसिबल। अच्छा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफी है दज्जाल के लिए अगर उनके जमाने में आ जाता है। लिहाजा एक मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए तो अम्मा आयशा रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आयशा क्या हुआ, आप क्यों रो रही हैं? तो कहने लगी कि अल्लाह के नबी, मुझे दज्जाल का ख्याल आ गया कि अगर वो आ गया तो क्या होगा, तो मैं इसलिए रो पड़ी। तो आपने फरमाया, अगर दज्जाल मेरे होते हुए निकला तो तुम सबकी तरफ से मैं तन्हाई काफी हूँ उसे। हाँ, अगर मेरे बाद निकला तो याद रखना वो तुम्हारा रब काना नहीं है, वो दावा करेगा ना मैं अल्लाह हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते और वो आ जाता तो फिर तो हमें फिक्र ही कोई नहीं थी, लेकिन अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ही आना था, क्योंकि आजमाइश तो हम लोगों की होनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दज्जाल की खबर सुने वो उसके सामने आने से इज्तनाब करे, अल्लाह की कसम जब कोई आदमी उसके पास आएगा तो यही समझे कि वो मोमिन है, लेकिन जो शुबे की चीजें देखकर उसे भेजा गया है उसे देखकर वो भी उसकी पैरवी करने लगेगा। आजमाइश है ना ईमान की, और हर चीज बता दी गई है, लेकिन ज्यादातर लोग ट्रैप हो जाएंगे, इसीलिए खुद को आजमाइश से बचाओ। हाँ, आजमाइश हो जाए तो फिर जो है तैयार रहे उसके लिए। अनस कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईरान के शहर इस्फहान के 70,000 यहूदी सियाह चादरें या सब्ज चादरें ओढ़े हुए दज्जाल का साथ देंगे। जब दज्जाल निकलेगा ना तो इस्फहान से यहूदियों का एक लश्कर आएगा 70,000 अफराद पर मुश्तमिल, जो सियाह या सब्ज चादरें ओढ़े होंगे। अबू बकर कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल मशरिक की सरजमीन से जाहिर होगा, जिसे खुरासान कहा जाता है, बहुत सी कौमें उसके साथ देंगी, इनके बहुत से लोग उसके साथ हो जाएंगे। यहूद तो वैसे होंगे ना, फिर लोग उस पर ईमान भी लाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्का और मदीना के सिवा हर शहर को दज्जाल लौंड डालेगा, अलबत्ता मक्का और मदीना की हर घाटी पर सख्त बस्ता फरिश्ते खड़े होंगे जो इनकी हिफाजत करेंगे, और मदीना की जमीन 3 मरतबा कांपेगी, जलजला आएगा जिससे हर काफिर और मुनाफिक को अल्लाह मदीने से निकाल देगा। क्योंकि मदीने में जलजले के झटके आएंगे और लोग डर कर भाग जाएंगे, वही भागेंगे, देखिए बाहर दज्जाल है अंदर जलजला है, तो कौन निकलेगा? जो बेवकूफ होगा ना, कि दज्जाल से बचने के सॉरी जलजले से बचने के लिए दज्जाल का खतरा मोल लेकर भागेंगे और निकल जाएंगे, ये वो लोग होंगे जो मुनाफिक होंगे। ठीक है, और मदीना तो महफूज रहेगा और मदीना वाले भी महफूज रहेंगे। तो अल्लाह फिर ऐसे आजमाएंगे, जब मदीने के दरवाजे पर खड़ा होगा दज्जाल तो मदीने में झटके आएंगे जलजले के 3 अदद, जिसमें मुनाफिक घबरा कर भाग जाएंगे। जी, मदीना से। अच्छा जी, मरीकनात जो है ना, ये एक इलाका है मदीने के करीब का, तो दज्जाल जो है मरीकनात की दलदली जमीन पर पड़ाव डालेगा। तो आप फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा निकलने वाली औरतें होंगी उसकी तरफ, हत्ता कि एक मोमिन अपनी बीवी बेटी माँ बहन फूफी वगैरह की तरफ से जब जाएगा, इनके घर से जाएगा, तो उन्हें रस्सियों से बांध देगा इस डर से कि वो दज्जाल से ना जाने। दज्जाल के खौफ से लोग पहाड़ों पर पना लेंगे, जी याद रखिएगा, ज्यादा जिस वक्त दज्जाल के फितने से बचने के लिए इधर उधर बिखर जाएंगे ना, तो पहाड़ों पर चढ़ जाएंगे कि ना औरतें बच्चे उतरे और ना
कितने में पड़े? आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल इराक और शाम के दरमियानी रेगिस्तानी इलाके से खुरूज करेगा और हर चीज को तबाह करता चला जाएगा, लिहाजा ए अल्लाह के बंदो साबित कदम रहना। वो शुरू में नबुवत का दावा करेगा और उसके बाद खुदाई का, और याद रखना मेरे बाद कोई नबी नहीं आना, ठीक है? इनके पहले वो ईसा होने का दावा करेगा ना, और फिर वो उसके बाद खुदाई का दावा करेगा। अल्लाह हु अकबर। अबू उमामा बाहरी कहते हैं कि इब्तिदा में दज्जाल कहेगा मैं नबी हूं, और लोगों याद रखना मेरे बाद कोई नबी नहीं है, फिर वो जमीन में फिरता फिराता यहां तक कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूं, और यकीनन तुम फोत होने से पहले अपने रब को नहीं देख सकते, और याद रखना उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा जिसे हर मोमिन पढ़ सकेगा। तुम में से जो भी उसे मिले उसके चेहरे पर थूक दे और सूरह काफ की इब्तदाई आयत की तिलावत कर, वो कुछ नहीं कर सकेगा। ये भी याद रखें, दिलचस्प बात यह है जो इनकार करेगा उसका कुछ नहीं कर सकेगा, बस शैतान की ताकत इतनी है, डरा सकता है बिगाड़ कुछ नहीं सकता। तो बड़ी बात है कि मुलाकात आपसे मरने से पहले नहीं हो सकती जी, जिनको भी आकर अल्लाह मिला है ना, वो जब अल्लाह से मुलाकात हो ना उनकी, तो आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़, हाँ सारे राज वाज़ी हो जाएंगे। वो जी गौसे आजम जो थे, वो जब गुजरते थे रास्ते से अपने मकतब जाते हुए, तो झाड़ियां थी जो उन्हें सलाम करती थी, अस्सलामु अलैक या वली उल्ला, पीछे ना रहजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना कि मैं अभी भी उस पत्थर को पहचानता हूँ, जब मैं बकरियां चराया करता था तो मैं गुजरता था, वो पत्थर मुझे कहता था अस्सलामु अलैक या रसूल अल्लाह। तो पीछे ना किसी मामले में, हम कोई झूठ घड़ने में पीछे ना रह जाए। अब्दुल कादिर जिलानी रहमा से तो मेरा हुस्न जन है कि उन्होंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा होगा, लेकिन ये लोग किसी बात में पीछे ना रह जाए। तो जनाब अगर ऐसा हुआ होता, अगर, वैसे मुझे पता नहीं हुआ ना ये अब्दुल कादिर जिलानी ने क्लेम किया, तो एक बार उस चाड़ी को लोग आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ देंगे तो मसला हल हो जाना। जुम्मे मैं वही पूछ रही थी, जुमेरात वाली भी कोई वाली नहीं, दोनों में बहुत फर्क है, एक कौफ है और एक सूरह कहफ। कहफ की बात हो रही है, कौफ की बात नहीं हो रही, ठीक है? जो सूरह कौफ है वो तो हर्फ है ना, कौफ। बहुत सारी बातें हैं जी, और उन पर गौर किया करें, गौर किया करें। शहाब नामा कुदरतुल्ला शहाब की एक किताब है जिसमें उन्होंने अपने वाकयात लिखे हैं। पहली बात तो ये है कि वो किताब किसी चीज की दलील नहीं बन सकती, क्योंकि एक बंदे की जाती तहरीर है, वो कोई हदीस की या तफसीर की किताब नहीं है, ना ही वो इस्लामी उसूल फिक्र की कोई किताब, और ना ही वो किसी इस्लामी स्कॉलर ने लिखी, ठीक है? उसमें वो एक वाकया बयान करते हैं अपने वाकयात में, कि जी एक घर हॉन्टेड था जो उनको मिला और वो वहां रहते थे, और उस घर में जो यानी कि जिन भूत थे वो एक हिंदू लड़की की रूह थी और उसके कातिल की भी रूह थी, ये जाहिर उनको उन भूतों ने बताया। तो वो जो हिंदू लड़की है उसको मारने के बाद उसका वो नहीं किया गया था, अर्थी जी, अंतिम संस्कार, हाँ हाँ वाकई उसको जलाया नहीं गया था, तो वो भूत बनकर घूम रही थी, तो फिर उसको जलाया गया तो वो चली गई। अब इस बात को बड़ा वो कोट करते हैं, सवाल ये है, पहली बात तो ये है कि ये कोई हदीस की किताब तो है नहीं, दूसरी बात ये है कि अगर आप इस बात को मानते हैं तो फिर हिंदू हो जाओ, क्योंकि फिर हिंदुओं का धर्म तो सही है ना, फिर तो सारा कुछ सही है, फिर तो आप पूरा हिंदू धर्म मान रहे हैं कि हिंदू होना भी सही है, और उनका वो जो चिता का अग्नि देना है वो भी सही है, हमारा माजला फिर गलत हो गया ना, उनका सही है, आग को अग्नि दे, चिता को अग्नि देनी चाहिए, उससे फिर उनको मोक्ष प्राप्त होता है, निजात होती है, और अगर अग्नि नहीं दी गई तो मोक्ष नहीं प्राप्त हुआ, निजात नहीं हुई, तो फिर तो उनकी सारी मिथोलॉजी सही हो गई ना, फिर तो वो अग्निदेव भी सही हो गए, फिर तो वो उनका वो मोक्ष वोक्ष भी सही हो गया, फिर तो उनका सारा वो मिथोलॉजी साबित हो गई।
जिन भी तो काफिर है। तो बात ये है, और फिर रूह भी उनकी मर्जी, वो फिर वो सही हो गया ना कि रूहें नहीं जा पाती है, रूहें अटक जाती हैं। तो जो इस्लाम कहता है कि मरते ही रूहें ले जाते हैं फरिश्ते, और गलत रूह किसी के बस में नहीं, फिर वो अहम गलत हो गया और उनका सारा कहानी सही हो गया। अब उन्होंने तो बेवकूफी में लिख दिया, सादगी में लिख दिया, उन्होंने सोचा ही नहीं ना, उनको जो कहा गया उन्होंने लिख दिया। कहा गया से मुराद भाई घरों में जिन होते हैं, एक जिन कितना झूठ बोल सकते हैं आपको क्या पता। तो दो जिन हो जो ट्रैप करना चाह रहे थे शहाब साहब को, उन्होंने उनको झूठी कहानी सुना दी और उन्होंने उसको सच माना और उसको लिख दिया। अब क्या करें उस कहानी का, अचार डाल लें भाई। एक कहानी है लिखी हुई है, कहानियों की किताब में पढ़ लो, उसको लेकर बहस इस बात की निकलती है। कोई रूहें दुनिया में नहीं रहती, कोई अग्नि दे देने से जो है वो मोक्ष प्राप्त नहीं होते, ये तो सजा है इन बदबख्तों के लिए। अल्लाह इनके हाल पे रहम करे, हिदायत दे इनके लिए आखिरत में भी आग और दुनिया में भी आग। क्योंकि जो दुनिया में पहला इंसान मरा था ना, उसकी कब्र खोदी गई। पढ़ते हैं ना कुरान में, तो रात भी यही बताती है। तो लिहाजा यही इंसान के लिए अल्लाह का मुंतखब शुदा तरीका है, बाकी ये मशक शुदा तरीके तो बताते खुद गोया के एक अजाब। तो लिहाजा ये जो बातें होती है ना इधर उधर की कहानियां, इन पे ना कान धोया करें। कहानियां होती हैं, कहानी कहानी ही समझ कर पढ़े ना। मेरे बस में है तो मैं तो ये सारी किताबें तलब कर दूं, क्योंकि जब हम अपने तौर पर किसी को मान लेते हैं ना कि ये वली है, तो फिर हम उसकी हर बात को जस्टिफाई करना शुरू कर देते हैं, सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। हम ये नहीं मानते कि भाई बंदा था, गलती कर सकता है, तो बस फितनों से बच कर रहे। कुदरतुल्ला शहाब बेचारे कोई फितना नहीं थे, वो एक सादे आदमी थे, लेकिन उन्होंने एक बात कह दी और उस बात को हम लोगों ने गोया कि दीन का मसला बनाया। ये कोई दीन का मसला नहीं है। अबू कलाबा रजी अल्लाह तआला से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी ने हमसे बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल अनकरीब तुमसे कहेगा मैं तुम्हारा रब हूं, जिसने ये कहा तू झूठा है, तू हमारा रब नहीं, हमारा रब तो अल्लाह है, उसी पर हमारा भरोसा है, उसी से हम रुजू करते हैं और हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं तेरे शर से, तो उस पर उसका कोई जोर ना चलेगा। अलबत्ता जाहिर है इसके पास जादू होगा। तो नवाज बिन सिमान कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल एक गिरोह के पास आएगा, कौम के पास आएगा, और उन्हें खुद पर ईमान लाने की दावत देगा कि मैं खुदा हूं मुझे मान लो। तो वो लोग उससे कहेंगे कि अगर तू खुदा है तो हम पर बारिश बरसा, तो दज्जाल आसमान को हुक्म देगा और बारिश बरसेगी, और जमीन को हुक्म देगा तो फसलें उगाएगी, तो वो लोग ईमान ले आएंगे। आजमाइश है ये हमारी ना। अच्छा जी, ये अब बात सिर्फ इतनी है, इसमें यही हदीसें रिपीट होती रहेंगी। मैं सिर्फ कुछ अहम हदीसें, इनके अहम मौजूआत की हदीस आपको सुनाना चाहती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र फरमाया और कहा दज्जाल को हकीर और इसके फितने को अजीम गर्दानो। इनके दज्जाल की जाति कोई हैसियत नहीं है, ये एक हकीर मखलूक है, लेकिन इसका फितना बहुत बड़ा कि लोग फितने में फंस जाएंगे ना। और आपने इस पर इतना जोर दिया, नवाज बिन सिमान कहते हैं कि मुझे गुमान हुआ कि शायद दज्जाल इन दरख्तों के झुंड में आ गया हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फिर हम शाम के वक्त गए, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह के वक्त किसी दिन सहाबा को बहुत ताकीद की, तो कहते हैं शाम को हम आपके पास आए, आपने दरियाफ्त किया क्या मामला है। हमने कहा कि आपने दज्जाल के बारे में हमें खूब आगाह कर दिया था, हम समझे कि शायद वो इसी नखलिस्तान में है, क्योंकि वो कहने लगे कि हमें लगा कि शायद उसका जहूर हो गया है। आपने फरमाया मुझे दज्जाल से बढ़कर जिन फितनों का तुम पर अंदेशा है वो भी मौजूद है, कि वही खाना जंगी वगैरह, अगर दज्जाल मेरी जिंदगी में नमूदार हुआ तो मैं उसके और तुम्हारे दरमियान रुकावट बन जाऊंगा और मैं तुम्हें उसके शर से बचा लूंगा, अगर वो मेरे बाद जाहिर हुआ तो तुम में से हर शख्स बजाते खुद उसके खिलाफ हुज्जत होगा, और अल्लाह ताला हर मुसलमान पर मेरा खलीफा और निगेबान है। दज्जाल एक घुंघरियाले बालों वाला जवान आदमी है, उसकी एक आंख खराब है और गोश्त का लोथड़ा उस पर उभरा हुआ है, वो अब्दुल अज्जा बिन कतन से मुशाबे है,
लिहाजा जो शख्स भी तुम में से दज्जाल को देखे, सूरह कहफ की इब्तदाई आयतें पढ़े। दज्जाल का हरूज शाम और इराक के दरमियानी रेगिस्तानी इलाके से होगा, इस्फहान का जो एरिया है, और दाएं बाएं फितना और फसाद मचाएगा। ए अल्लाह के बंदो, साबित कदम रहना। सहाबा ने दरियाफ्त किया, दज्जाल जमीन पर कितनी मुद्दत रहेगा? आपने फरमाया 40 दिन, जिसमें से एक दिन एक साल के बराबर होगा, एक दिन एक महीने के बराबर होगा, एक दिन एक हफ्ते के बराबर होगा, और बाकी दिन आम दिनों जैसे होंगे। सहाबा ने दरियाफ्त किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दिन साल के बराबर होगा उसमें हम कैसे नमाज अदा करेंगे? एक दिन की नमाजें हमें किफायत कर जाएंगी? आपने फरमाया नहीं, एक साल की, तुम इसका अंदाजा कर लेना। सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, इसका चलना फिरना कैसा होगा? आपने फरमाया, इस बारिश की मानिंद जिसे पीछे से हवा धकेलती है, यानी कि बहुत स्पीड में होगा। फिर वो एक कौम के पास जाकर उन्हें कुफर की दावत देगा, लोग उसकी दावत कबूल कर लेंगे। वो आसमान को हुक्म देगा, आसमान उन पर बारिश बरसाएगा, जमीन को हुक्म देगा तो वो अनाज उगाएगी जिस पर जानवर चरेंगे, जिनके कोहान पहले से ऊंचे हो जाएंगे, थन पहले से कुशादा हो जाएंगे, और कोखे खूब फूली होंगी, यानी कि जानवरों में भी वजाहर बरकत आ जाएगी। फिर दजाल एक कौम के पास आकर उसे कुफर की दावत देगा, मगर वो इनकार कर देंगे तो दजाल वहां से वापस चला जाएगा और उन लोगों पर कहत और खुशक साली आ जाएगा, यहाँ तक कि उनके माल में से कुछ बाकी ना रहेगा। दज्जाल बंजर और वीरान जमीन पर निकलेगा और उसे हुक्म देगा, ऐ जमीन, अपने खजाने निकाल। इस पर जमीन के खजाने उसके पास इस तरह जमा हो जाएंगे जैसे शहद की मक्खियों की मलिका के पास जमे होती है। फिर दज्जाल एक नौजवान को बुलाएगा और उसके दो टुकड़े कर देगा, जिस तरह निशाना लगाने की गर्ज से लगाई गई कोई चीज दो टुकड़े की जाती है। फिर उसे जिंदा करेगा और बुलाएगा, वो नौजवान चमकते धमकते खुश चेहरे के साथ उसकी तरफ चला आएगा। इसी स्थान में अल्लाह ताला मशरिक की जानिब दमिश्क के शहर में सफेद मीनारे के पास जर्द कपड़ों में, ठीक है, ईसा को उतारेंगे, जर्द कपड़ों में आएंगे ईसा अलैहि सलाम। उन्होंने अपने दोनों हाथ फरिश्तों के परों पर रखे होंगे, जब ईसा अपना सर झुकाएंगे तो पसीना टपकेगा और सर उठाएंगे तो मोतियों की मानी तो बूंदे बहेंगी, यानी उनको पसीना आया होगा और पसीना उनके चेहरे पर ऐसे हो चमकेगा जैसे मोतियों की बूंदी होती है। माशाल्लाह, जिस काफिर के पास ईसा उतरेंगे, इसको उनके सांस की भाप लगेगी और वो मर जाएगा। हजरत ईसा के सांस की गर्मी से ना कुफार मर जाएंगे, होगा जी, और उनके सांस की भाप वहां तक पहुंचेगी जहां तक उनकी नजर पहुंचेगी, यानी कि ईसा अल्लाह का खुद एक हथियार है जी, जो अल्लाह ने हमारे लिए पैदा किया है। तो ईसा जब आएंगे तो उनकी सांस की हिद्दत से कुफार मर जाएंगे। अबू हुरैरा कहते हैं कि तीन बातों की वजह से जिन्हें मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, मैं बनु तमीम से मोहब्बत करता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनु तमीम वो लोग हैं जो दज्जाल के मुकाबले में मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा मुखालिफ साबित होंगे। दूसरी दो बातें भी बता दूं, वैसे उनका इससे ताल्लुक नहीं है, कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़कात जमा होकर आई बनू तमीम से, तो आपने कहा ये तो हमारी कौम की ज़कात है, यानी आपने बनू तमीम को अपनी कौम कहा, और अरबों का ही कबीला है वैसे भी ये। और एक खातून कैद होकर आई बनू तमीम की, इनकी अम्मा आयशा को हिस्से में मिली ना बतौर कनीज, तो आपने कहा आयशा इसे आज़ाद कर दो, ये औलाद इस्माइल से। तो दो रीजंस ये थी, और तीसरी आपने ये कहा कि जो सबसे सख्त कबीला खड़ा होगा ना अरबों में से बनू दजाल के खिलाफ, वो बनू तमीम होगा। नहीं, तमीम उनका नाम था, उनका कबीला अलग है, बनू तमीम तो अबू बकर का कबीला है, अबू बकर जो है बनू तमीम से, कुरैश का एक कबीला है बनू तमीम, तमीमदारी का नाम तमीम है। अच्छा जी, नवाज बिन समान कहते हैं कि तवील हदीस से मैं शुरू का हिस्सा छोड़ रही हूँ क्योंकि वो आपने पीछे सुन लिया है, एक दूसरे रेफरेंस से उसी हदीस को तफसील में वो बयान करते हैं और कहते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस की गर्मी से कुफार मरेंगे और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को तलाश करेंगे और मकाम लुत पर कत्ल कर देंगे, अगरचे उनके सामना करने से दज्जाल पिघलने लगेगा जैसे नमक पिघलता है, घुलता है, और अगर कत्ल ना भी करें तो भी ये मर जाए, लेकिन ईसा अलैहि सलाम उसे कत्ल करेंगे और उसका नेजे पर लगा हुआ खून लोगों को दिखाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत है, ईसा नाजिल होंगे, मुसलमानों के हमरा नमाज पढ़ेंगे,
जब अल्लाह का दुश्मन दज्जाल उन्हें देखेगा तो ऐसे घुलने लगेगा जैसे पानी में नमक घुलता है, अगर वो उसे छोड़ दे तो वो घुलकर खुद ही हलाक हो जाए, लेकिन ईसा उसे कत्ल करेंगे, अल्लाह ईसा के हाथों से कत्ल कराएंगे और वो अपने नेजे पर उसका लगा हुआ खून लोगों को दिखाएंगे, वो बताएंगे ना कि ये देखो इंसान था, खुदा नहीं था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल मेरी उम्मत में निकलेगा, 40 दिन तक रहेगा। मैं नहीं जानता, इनके सहाबी जो है इस हदीस के जो रावी हैं वो बयान करते हैं कि मैं भूल गया हूं कि 40 दिन फरमाया या 40 महीने या 40 साल, लेकिन बहुत सारी हदीसें हैं जो 40 दिन को वाजी करती है। तो 40 दिन रहेगा, फिर अल्लाह ताला ईसा को भेजेंगे और ईसा की शक्ल बड़ी हद तक उरवा बिन मसूद जैसी है। जी अगर जी ईसा की शक्ल उरवा बिन मसूद जैसी है। कौन है उरवा बिन मसूद? जल्दी बोला करें, इतना टाइम लगाते हैं। चलें सोचे उतनी देर में हदीस। बेटे नहीं सोचिए, चलिए वो दज्जाल को ढूंढेंगे, उसे कत्ल करेंगे, फिर 7 बरस तक लोग ऐसे रहेंगे कि दो आदमी में कोई दुश्मनी ना होगी, ठीक है, यानी कि बिल्कुल अमन अमान हो जाएगा। फिर अल्लाह ठंडी हवा भेजेगा जो शाम की तरफ से आएगी, तो जमीन पर कोई ऐसा ना रहेगा जिसके दिल में राई बराबर ईमान या भलाई हो, मगर यह हवा उसकी जान निकाल लेगी। हत्ता कि अगर तुम में से कोई पहाड़ के अंदर घुस जाए तो हवा वहां भी पहुंच जाएगी, यानी कि वो आखिरी हवा होगी ना जिससे मोमिन मर जाएंगे। अब्दुल्ला कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे फिर दुनिया में सिर्फ काफिर लोग रह जाएंगे, जल्दबाज चिड़ियों की तरह, बेअक्ल और दरिंदों की तरह बद अखलाक, ना वो अच्छी बात को अच्छा समझेंगे ना बुरी को बुरा। फिर शैतान एक सूरत बनाकर उनके पास आएगा और कहेगा तुम शर्म नहीं करते किसी बात की? वो कहेंगे क्यों, तुम हमसे क्या चाहते हो? शैतान कहेगा बुत परस्ती करो, तो वो बुत बनाएंगे और पूजेंगे बावजूद उसके कि उनकी रोजी कुशादा होगी, वो एक पुरलुत्फ जिंदगी गुजार रहे होंगे। फिर उन पर सूर फूंका जाएगा, उसे जो भी सुनेगा बेहोश हो जाएगा। सबसे पहले सूर की आवाज जो सुनेगा वो अपने ऊंटों के होश को लेप कर रहा होगा, यानी कि अपने कामों में मसरूफ होंगे ना, मकसूद ये बताना है, वो बेहोश हो जाएगा, लोग दूसरे भी बेहोश हो जाएंगे। फिर अल्लाह पानी बरसाएंगे जो कि शबनम की कतरों की मानिंद होगा, इससे उनके जिस्म उगने लगेंगे, फिर सूर फूंका जाएगा और सब खड़े हो जाएंगे। ये मुख्तलिफ फेज हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे पीछे बयान कर दिए, यानी कि ईसा अलैहि सलाम आएंगे, वो एक बेहतरीन हुकूमत कायम करेंगे, फिर जब वो हुकूमत अपने एंड की तरफ पहुंच रही होगी तो शर बहुत बढ़ जाएगा, और फिर अल्लाह जब फैसला कर लेंगे अब एंड ऑफ टाइम का टाइम है, तो एक हवा चलेगी जिससे सब मोमिन मर जाएंगे। उसके बाद फिर वो सूरज मगरिब से तलू वाली निशानी आएगी और फिर दुनिया खत्म हो जाएगी, दुनिया खत्म होगी, यूनिवर्स खत्म हो जाएगी, सब कुछ खत्म हो जाएगा। फिर अल्लाह पाक जब चाहेंगे सूर फूंका जाएगा और उससे जमीन बनेगी, यूनिवर्स बनेगी, और जमीन पर शबनम की फवार जैसे कतरे गिरेंगे जिससे इंसान खड़े हो जाएंगे, और जब होश आएगा तो मैदाने हशर में भागे जा रहे हैं। फिर इन्हें खड़ा किया जाएगा, इनसे सवाल होगा, हिसाब होगा, और फिर कहा जाएगा कि जहन्नुम के लिए एक लश्कर निकालो, पूछा जाएगा कितने लोगों का, हुक्म होगा हर 1,000 में से 999। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यही वो दिन है जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा, यही वो दिन है जब पिंडली खोल दी जाएगी, हशर का दिन। हजरत ईसा अलैहि सलाम दज्जाल को लुद के मकाम पर हलाक करेंगे जी। अब लुद के मकाम के बारे में दो राय है, जैसा कि मैंने आपको अर्ज किया था, बैतुल मकदस के करीब एक बस्ती भी है और शाम का एक मकाम भी है, तो मेरा जाती ख्याल है कि ये शाम के मकाम पर होगा, क्योंकि ये सारा मार्का तो शाम में लड़ा जा रहा है। वैसे मकाम लुद के पास आजकल बनी इसराइल का जो इसराइलियों का एक एयरपोर्ट है, तो कहते हैं वो भागेगा एयरपोर्ट से, वहां जहाज पर उतरेगा, जहाज ही नहीं होना, होना ही नहीं, सब कुछ चीजा तलवारा के नाल होना, लिहाजा आउट ऑफ क्वेश्चन। हशर का मैदान भी शाम में होगा।
अच्छा जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की दो जमातों को अल्लाह ने जहन्नुम से महफूज कर लिया, एक वो जमात जो हिंद के खिलाफ जिहाद करे और दूसरी वो जमात जो ईसा बिन मरियम के साथ मिलकर जिहाद में शरीक होगी। तो हिंद के, इस्लामी हिंद के लोग। अब आपका वक्त जो है वो ओवर हो रहा है और अभी हमारा कुछ मौजू बाकी है, तो इंशाल्लाह इसको कल डिस्कस करेंगे। अल्लाह की तौफीक शामिल हाल रही तो कल हम अलामत कयामत का मौजू पूरा कर लें। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई बात हो तो पूछिए। कोई बात नहीं है, चलिए ये भी अच्छी बात है। अल्लाह आसानी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترجمة